कभी सोचा है डैंड्रफ होती ही क्यों है? चलो इसके पीछे की साइंस भी समझ ही लो। आपके बालों में प्रेजेंट डैंड्रफ के लिए ये मेलासीजिया ग्लोबोसा फंगस रिस्पॉन्सिबल है। ये फंगस आपके स्कैल्प का कुछ ऐसा हाल कर देती है। चलिए ये समझते हैं कि ये आपके बालों में आखिर कर क्या रही है। जनरली ये मेलासीजिया ग्लोबोसा फंगस हर इंसान की बॉडी पर पाई जाती है और ये आपकी स्किन पर मौजूद इस सीबम नामक ऑयली सब्सटेंस को खाती रहती है। लेकिन कुछ लोगों की बॉडी पर ये फंगस काफी ज्यादा अमाउंट में पाई जाती है। इन लोगों की स्किन में मौजूद ये सेबेशियस ग्लैंड्स इस तरह से सीबम को स्किन पर प्रोड्यूस करती हैं ताकि इससे स्किन और हेयर्स मॉइस्ट रहें। ये मेलासीजिया ग्लोबोसा इस सीबम को खाती रहती है और सीबम को मेटाबोलाइज करके ये फंगस ओलिक एसिड प्रोड्यूस करती है। ये एसिड आपके स्कैल्प पर डैंड्रफ जैसी कंडीशंस पैदा कर देता है। आपको ये तो पता ही होगा कि स्किन सेल्स नॉर्मली 2 से 4 वीक में झड़ जाते हैं और उनकी जगह पर ये न्यू सेल्स आ जाते हैं। लेकिन कुछ लोगों में ओलिक एसिड की वजह से ये सेल्स केवल 7 दिनों में ही इस तरह के डैंड्रफ फ्लेक्स बना लेते हैं। इससे आपके स्कैल्प में काफी खुजली होती है। कई बार फंगल इन्फेक्शन बढ़ने से आपकी ऐसी कंडीशन हो जाती है और इसको सेबोरिक डर्मेटाइटिस। तो मित्रों, ऐसे ही रोचक तथ्य के लिए हमारे YouTube चैनल श्रद्धा नेचर को सब्सक्राइब